हेलो दोस्तों, ये देखो हमारा कलेक्शन। और ये देखो ट्रैक्टर हमारा आ रहा है, ये देखो। और अब हम इसको यहाँ पे खड़ा करते हैं। ओ ये देखो बच्चों, ये क्या लेकर आया है। ये देखो बच्चों, ये क्या है। ये देखो बच्चों, ये तो कार है, कितनी प्यारी है। वाह, इसको हम चलाते हैं। ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है। वाह, और अब हम इसको यहाँ से छोड़ते हैं। वाह, ये देखो कितनी तेज गई है। और ये देखते हैं बच्चों, ये क्या लाया है दूसरी चीज़। और ये देखो बच्चों, ये तो हेलीकॉप्टर है। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये तो पीले का। और ये भी उड़ गया है बच्चों। ये देखो हमारा छोटा ट्रैक्टर, इसको भी हम इधर खड़ा करते हैं। और ये भी आ गया है। और ये देखो बच्चों, ये क्या लेके आया है। ये देखो रैबिट। ओ कितना अच्छा, देखो कितना खूबसूरत ये खरगोश है। ओ ये देखो, अब हम इसको भी चला के दिखाते हैं आपको। इसको भी हम आपको चला के दिखाते हैं। ये देखो, ओ ये कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो बच्चों, एक बार और आपको हम दिखाते हैं। ये देखो बच्चों, ओ नाइस। ये देखो बच्चों, हमारा देखो ऑरेंज कलर का ट्रैक्टर आ रहा है। ये देखो, हम इसको भी इधर लगाते हैं। और ये देखो, ये क्या लेकर आया है बच्चों। और ये देखो, ये क्या है। ये देखो बच्चों, वाह, ये देखो, ये तो मकड़ी है बच्चों, लाल। तो कितनी प्यारी लग रही है। और देखो इसमें 4 टायर है। और इधर से देखो ये ब्लैक है, और इधर से देखो ये रेड है। ओ कितनी प्यारी है। और इसको भी हम चलाते हैं। ये देखो, ये चल रही है। और ये देखो, हम इसको दूर भेजते हैं। ये देखो कितनी तेज गई है, वाह। और ये देखो हमारा ट्रेन का इंजन। और इसको भी हम इधर साइड में खड़ा कर देते हैं। और ये देखिए बच्चों, हमारी मिसाइल जीप आ रही है। ये देखो बच्चों, इसको भी हम इधर खड़ा करते हैं। और ये देखो बच्चों, क्या लेकर आए है ये देखो बच्चों, ये क्या है। ये देखो बच्चों, ये हेलीकॉप्टर है। ये देखिए कितना प्यारा है, इसमें 2 टायर हैं। वाह नाइस। और देखते हैं क्या लेके आया है ये देखो बच्चों, ये क्या है। वाह, ये देखो एक और हेलीकॉप्टर ऑरेंज कलर का। ये देखो, इसमें भी 4 टायर है। देखो कितना प्यारा लग रहा है। और अगर हम इसको भी आपको चला के दिखाते हैं। ये देखो कितना प्यारा चल रहा है। ये देखो नाइस। ये देखो हमारी साइकिल, देखो कितनी प्यारी लग रही है। और इसको भी हम इधर खड़ा करते हैं लाके। ये देखो, और इसको भी हम यहाँ पे इसको साइड में लगाते हैं। और ये देखो बच्चों, हमारा डंपर आ रहा है। ये देखो बच्चों, डंपर क्या लेके आ रहा है, इसको भी हम इधर लगाते हैं। तो बच्चों ये देखो, वाह, ये क्या है। देखो ये तो कछुआ है। ये देखो कितना प्यारा है। ये देखो इसके पाँव, देखो चारों पाँव कितने प्यारे हैं। और टायर भी लगे हैं। ये देखो इसमें लाइट भी है। और अब हम इसको चलाते हैं। ये देखो कितना प्यारा चल रहा है। ये देखो बच्चों, कछुआ। और ये देखो बच्चों, भाग गया है ये। वाह नाइस, वाह। और ये देखो बच्चों, हमारा स्कूटर आ रहा है। ये देखो बच्चों, और इसको प्ले बॉय चला के ला रहा है। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। इसको भी हम इधर खड़ा करते हैं। ये देखो बच्चों, ये क्या लेकर आया है। ये देखो बच्चों, ये देखो बंदर, कितना प्यारा है, ग्रीन कलर का। वाह वाह नाइस। और देखो बच्चों, और भी लेके आया है। ये देखो एक और बंदर है। ये देखो ऑरेंज कलर का, देखो बच्चों कितना प्यारा बंदर है। नाइस बच्चों, वीडियो को लाइक करो और हमारा चैनल सब्सक्राइब करो। और बच्चों एक और भी है। ये देखो कहाँ फंसा है ये, इसको यहाँ से निकालते हैं। ओ ये तो रो रहा है। वाह नाइस, थैंक यू गाइस।